दोस्तों इस छोटे बच्चे ने राजू दादा के दुकान से एक कुरकुरे लाया है। तो छोटे बच्चे ने बोल रहा था कि दादा ये कुरकुरे को अनबॉक्सिंग कर दो थोड़ा सा। तो मैं बिना रुके हुए कुरकुरे को अनबॉक्सिंग करने के लिए लग जाता हूँ। इस कुरकुरे का नाम था लॉटरी बॉक्स और इसमें बहुत सारा अंग्रेजों का खजाना था और इसमें बहुत सारा सोने का सिक्का था। लूट लो अपना लॉक भी लिखा था, लेकिन इसमें तो मेरा लक नहीं था, उस छोटे बच्चे का लक था। देखता हूँ आज उस छोटे बच्चे का लक कैसे है। तो बिना देरी के हुए उस छोटे बच्चे का लक देखता हूँ आज क्या निकलता है उसके लक में। मैंने लॉटरी बॉक्स को खोल के देखा तो वो देखने से पहले दोस्तों अगर आप अच्छे बच्चे हो तो चैनल को लाइक करके और एक सब्सक्राइब कर दो। अगर आप नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा आप गंदे बच्चे हो। अनबॉक्सिंग करके देखा तो इसमें कुछ नहीं निकला। बच्चे के लक में तो कुछ भी नहीं था।